यह है बर्फीले इलाकों के सबसे शानदार और क्यूट दिखने वाले पक्षी, जिन्हें आप कहानी और मूवीज में बहुत सारी बार देखा होगा। और यही है ग्रीन हाउस इफेक्ट के मुख्य कारण। इनसे हमारा वायुमंडल 10% प्रदूषित है। इनका जो पो है वह बहुत ही घातक और जहरीली गैसों से प्रोड्यूस होता है, जिसमें अमोनिया और मीथेन गैस जैसी घातक गैसें निकलती है, जो वातावरण के बर्फ के सरफेस को गर्म करती है, जिससे बर्फ का पिघलना और समुद्री पानी का लेवल बढ़ाना। यही तो है ग्रीन हाउस इफेक्ट। जुड़े रही है हमारे साथ ऐसी जानकारी के लिए।